फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 12X एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल फ़ोन से कॉल करते समय अगर आवाज़ नहीं जा रही है सामने वाले पर्सन को, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर कॉल पे बात करते समय अगर आवाज़ नहीं जा रही है आपके फ़ोन से, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में फाइल का ऐप होता है, इस फाइल का ऐप को ओपन करना है। इस ऐप में आपको ना नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर आपको ये सिस्टम ऐप का ये वाला ऑप्शन आपको टैप करना है। अब देखिए इस वाले पेज में आपको एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड स्टोरेज का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। अगले पेज में आपको नीचे की साइड क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है तुरंत ही इस तरीके से, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट का ये ऑप्शन शो हो जाता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो माइक होता है छोटा सा, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या, माइक में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण आवाज नहीं जा पाती है। ध्यान रखिएगा, माइक को हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, नहीं तो माइक माइक के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं ना वो डैमेज हो सकते हैं। तो इसलिए ध्यान रखना है, माइक को हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो होता है, इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इसे टैप करना है। अब आपका जो है ये वाला पेज आता है, इसमें आपको इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका ये पेज आता है, इसमें इरेज डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले आपको दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन का जो डेटा है ना, उसका बैकअप ले लीजिए अपने फोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने से आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना।